अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद। बस जब तुम में से किसी को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। तो हर मुसलमान के लिए जो उसे सुने यरहमुकल्लाह कहना ज़रूरी है। अब रही जमाई की बात, तो जिसको जमाई आए उसे चाहिए कि वो अपनी ताकत भर उसे रोके और हा न कहे, क्योंकि ये शैतान की तरफ से है और शैतान इससे हंसता है। जामे तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2747। ये हदीस सही है।